أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء كسبت أيدي الناس وخلد على لا تسجدوا للشمس ولا للقمر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. آقا کے ماننے والے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے وہ
حکومت کی رہبری کریں اور کچھ اہم باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھائیں. یہ عالم کی، یہ امام کی، یہ خطیب کی، یہ مفتی کی، ایک وائس کی، ایک مبلغ کی ذمہ داری ہے. بیان ریکارڈ بھی اس لیے کرنا پڑتا ہے، پورا بنانا پڑتا ہے کہ کل کے روز کوئی اٹھ کر کچھ بھی کہہ دیتا ہے. تو سب سے پہلے تو بات میں یہاں سے شروع کروں گا کہ چندریان 3 چاند پر انسان نے قدم رکھا مشین کی شکل میں. اسرو جو ہمارے سائنسدان ہیں، ان کی محنتیں، ان کی قربانیاں، ان کی کوششیں رنگ لائی. تو سب سے پہلے تو مسجد سے یہ پیغام جائے گا، کیونکہ حکومت بھی سنتی ہے. مسجد سے یہ پیغام ہم بھیج رہے ہیں کہ آج جمعہ کے دن پورے مسلمان ہمارے ملک کے سائنسدانوں کو مبارکباد اور سلام پیش کرتے ہیں. بڑی کامیابی ہے. لیکن ہم اس کو مبارکباد دیتے، دوسروں کو نہیں نہیں سمجھے شاید، کیونکہ سہرا کوئی بھی مل رہا. سہرا جو خود کہتا ہے کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں لیکن سائنس کا وہی بن رہا ہے. تو ہم یہ بھی پیغام پہنچا رہے ہیں کہ ہم اپنے ملک کے تمام سائنسدانوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکبادیاں پیش کرتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں کہ آپ کی کوششیں رنگ لائی، محنتیں رنگ لائی اور آپ نے ہمارے ملک کا نام روشن کر دیا اور اب ہم دنیا کے نامور ملکوں میں ہمارا نام آ گیا کہ ہم بھی ترقی کر گئے. یہ کسی کو ترقی سمجھ رہے نا؟ تو ترقی ہے، بہت بڑی بات ہے، آسان کھیل نہیں ہے. اب وہاں ہی رہے ہیں تو وہاں سے باقاعدہ اپنے کو چاند کی خبر ملا کریں. کون سی خبر ملا کرے گی؟ چاند کی خبریں ملا کرے گی. چاند پہ ہوا کتنی تیز چل رہی ہے نا، چاند پر ریلیا کہاں نکل رہی، کون کون زندہ باد مردہ باد کے نعرے، چاند کی خبر آئے گی. اور آنا بھی بہت ضروری ہے. سنائیں گے چاند پر جانے سے یہ فائدہ ہوگا کہ ابھی ہم ڈھونڈ رہے ہیں، ابھی ہم ڈھونڈ رہے ہیں. چاند پر جانے سے فائدہ ہوگا کہ ہمارا مقصد یہ بھی ہے چاند پر جانے کا کہ وہاں ہم تلاش کر رہے ہیں کہ وہاں پر پانی ہے کہ نہیں ہے، وہاں پر آکسیجن ہوا ہے کہ نہیں ہے. پھر اگر وہاں کو مل گیا اگر کہ وہاں پانی ہے، آکسیجن ہے، تو پھر ہم وہاں پلاٹنگ کریں گے. کیا کریں گے؟ وہاں بھی زمین دکھے گی. کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی. لیکن مفتی کا کام یہ ہوتا ہے کہ ہر چیز کو قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھائیں. تو آج کے بیان کا عنوان آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے آج کے بیان کا عنوان یہ رکھا کہ اللہ کی زمین پر رہنا سیکھو، بعد میں چاند پہ پلاٹ بھیجو میری مٹی میرا دیش. ایسا تو میں نے
चोपड़ा में कहा हिंदू भाइयों ने भी काफी पसंद किया। मैंने कहा भैया हमको तो ऐसा कोई सेल्फी खींच कर देने की जरूरत नहीं, हमारी बत्ती तो है। और मैंने कहा कि हम तो दफन भी होते तो इधर उधर जाते ही नहीं, जान ना ले रहे हैं। अरे बोलो। और मैंने हिंदुओं को समझाया, एमएलए वगैरह भी थे, तो मैंने कहा साहब जब हम मरते हैं ना तो हमको मिट्टी में दफन किया जाता है, और जब दफन करते वक्त हमको हुक्म है कि तीन मुट्ठी मिट्टी डालो, डाल देना। तो मैंने कहा साहब हमको हमारे नबी ने सिखाया है कि पहली मुट्ठी डालना तो पढ़ना मिन्हा खलकनाकुम, दूसरी मिट्टी डालना तो पढ़ना फीहा नुईदुकुम, तीसरी मुट्ठी डालना तो पढ़ना मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। क्या मतलब? इन तीनों जुमलों का बड़ा प्यारा मतलब है। अफसोस ये होता है कि हमको खुद को मालूम नहीं, इसलिए हम बोल नहीं पाते हैं। बड़ा प्यारा मतलब है। हमने कहा कि हम तो इसी मिट्टी में पैदा हुए हैं, इसी मिट्टी में दफन हो जाएंगे, और जिस दिन हिसाब किताब का दिन होगा तो हम तो इसी मिट्टी से उठाए जाएंगे। नसीराबाद में पैदा हुआ था वही करूंगा, जलगांव में पैदा हुआ था वही करूंगा, और जहां मेरी मौत लिखी है मरूंगा तो वही मिट्टी में गढ़ूंगा, और जहां गढ़ूंगा वही से उठूंगा। पहली मुट्ठी का मतलब ये होता है कि अल्लाह ये कहता है मिन्हा खलकनाकुम, ओ मेरे बंदे मैंने तुमको इसी मिट्टी से पैदा किया, मैंने तुझको इसी मिट्टी से पैदा किया। और दूसरी मुट्ठी जब डालते हैं तो कहते हैं फीहा नुईदुकुम, इसका मतलब होता है कि वापस अल्लाह कहता है मैं तुझको इसी में डाल रहा हूँ, लौटा रहा हूँ। और तीसरी मुट्ठी मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, और ऐ मेरे बंदे जब उठाऊंगा तो यहीं से इसी मिट्टी से तुम्हें उठाऊंगा। तो मैंने तो कहा कि मेरी मिट्टी यही है, मैं कहीं पर भी बहकर जाऊंगा नहीं, मैं कहीं पर भी राख बनकर उड़ूंगा नहीं। मुसलमान का तो मामला यह है जहां पैदा होता है वहीं दफन हो जाता है, और दफन होने के बाद जब उठाएगा अल्लाह तो यहीं से उठाएगा। तो मेरी तो मिट्टी यही है, मेरा तो देश यही है, तेरा बता क्या है? नहीं तेरा कंफर्म इतनी आ जाएगा, बोलना चाहिए बकायदा। अरे बोलो, बोलना चाहिए। तो ये चीज चलो, और मैंने कहा ना कि आज का हमारा गुमान है कि अल्लाह की जमीन पर रहना सीखो। जिस रब ने आपको और मुझे जमीन पर पैदा किया है तो पहले उसने जमीन पर रहने का ढंग और तरीका भी सिखाया। क्या तरीका भी सिखाया कि जमीन में हिंदुस्तान में तुझे पैदा किया, बांग्लादेश में तुझे पैदा किया, अफगानिस्तान में तुझे पैदा किया, अमेरिका में तुझे पैदा किया, मक्का में तुझे पैदा किया, मदीना में तुझे पैदा किया, कुल मिला के ये कि मैंने इस धरती पर इस जमीन पर तुझे पैदा किया। तो अल्लाह ने जब इस जमीन पर पैदा किया तो उसकी इस जमीन पर रहने का ढंग और तरीका भी सिखाया है। तो वो सीखो ना पहले, क्या सीखो? वो सीखो उसकी जमीन को आबाद करो मोहब्बतों से, उसकी जमीन को आबाद करो इबादतों से, उसकी जमीन को आबाद करो शांति से, उसकी जमीन को आबाद करो एकता से, उसकी जमीन को आबाद करो प्यार मोहब्बत से, उसकी जमीन पर खून खराबे न करो। क्योंकि जिसकी ये जमीन है वो खुद अल्लाह कहता है, वो मालिक खुद कहता है। क्या कहता है? खून खराबे न करना, मेरी जमीन में मर्डर न करना, कत्ल न करना, मेरी जमीन को नापाक न करना। अल्लाह खुद कहता है ये धरती बोलो जोर से किसकी है, ये जमीन बोलो जोर से किसकी है? अल्लाह की। तेरी है नहीं? जिन्होंने दुनिया की जिंदगी में करोड़ों फिट की बात नहीं कर रहा मैं, 1000 फिट की नहीं, जिन्होंने दुनिया की जिंदगी में करोड़ों फिट पर अपने बंगले बनाए थे। अरे बोलो, बोलो ना भाई, गए मिट्टी में मिल गए। अकबर का पोता नहीं मिल रखा है, खाना
और सारी जमीनों पर चोरों ने कब्जा। इसलिए तो कहा किसी ने, कल जो तन के चलते थे अपनी शान शौकत पर, शम तक नहीं जलती आज उनकी तुरबत पर। कर गुनाह से तौबा आखिरत संभल जाए, दम का क्या भरोसा है जाने कब निकल जाए। तो जमीन पर उसने पैदा किया है, पगाटी होगी कि नहीं, भावले भी ये खाम छोड़ के आ रहे सीधा यहाँ दरगाह में, है ना। जिस जमीन पर तुझे अल्लाह ने पैदा किया है उस जमीन पर रहने का ढंग सी। तो आओ अब थोड़ा सा वक्त रहता है इसलिए मैं फटाफट बोलते जाऊंगा कि अल्लाह सबसे पहले क्या कर रहा है। मेरी जमीन है, मुल्क मेरा है, बादशाह मेरी है। اللہ ہی ملک کا مالک ہے، ذلیل کر دیتا ہے، رسوا کر دیتا ہے۔ سارا کنٹرول صرف اور صرف بولو کس کے ہاتھ میں ہے؟ تو ملک اس کا۔ اور کیا ہے قرآن میں؟ فاتحہ پڑھ دینا تو دیکھو فاتحہ میں کیا ہے، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض۔ آیت کرسی پڑھ دینا، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ اللہ کہتا ہے دھرتی پر، زمین میں، آسمان میں اور ان دونوں کے بیچ میں جو کچھ بھی ہے صرف اور صرف میرا ہے۔ کس کا ہے؟ اللہ کیا کر رہا ہے؟ یہ سب میرا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے، او میرے بندوں میں ہر چیز پر قدرت رکھتا ہوں، ہر چیز پر طاقت رکھتا ہوں۔ اور اللہ خود یہ بھی کہتا ہے، چلو سائنسدانوں کی تعریف کرتے کرتے ہم کہتے ہیں کہ اللہ نے خود حکم دیا، اللہ نے خود حکم دیا کہ میری پیدا کی ہوئی مخلوق پر غور کرو۔ اللہ کہتا ہے، اللہ خود کہہ رہا ہے۔ کیا ہے وہ تیسرے بار، تیسرے بارے کیا ہے؟ عجیب آیا ہے۔ اللہ کہتا ہے، اللہ کہتا ہے ذرا غور کرو میں نے اونٹ کو کیسے پیدا کیا۔ ایک چیز دام ہے، ذرا غور تو کر دو۔ اور یہ کہہ رہا ہے اللہ، کیا کہہ رہا ہے؟ سیرو فی الارض۔ عجیب جملے ہیں۔ اللہ کہتا ہے سیرو فی الارض، او میرے بندوں گھومو زمین میں، گھومو کائے کے واسطے سیل کا لینے گھومو میری ایک ایک چیز کو دے۔ اور پھر اللہ کہتا ہے جتنا تو میری چیزوں پر غور کرے گا تیرا ایمان اور بڑھتا جائے گا۔ اس سے پہلے جو بھی گئے تھے، کیا تو بول، اس سے پہلے جو بھی گئے تھے تو وہ بھی پہنچنے کے بعد انہوں نے یہی کہا کہ جب ہم وہاں پر پہنچے تو ایک آواز آئی تھی، اور وہ آواز تو ہم دھرتی پر ہندوستان میں روزانہ 5 بار سنتے تھے جو مسجدوں سے آتی تھی۔ نہیں سکتی، ارے جاؤ جاؤ کہیں بھی جاؤ ایک ہی آواز آئے گی، اللہ اکبر۔ بولوں سے اللہ اکبر۔ زمین پر کہیں بھی جاؤ ذرا ایمانداری سے سچ کرو تو ایک ہی آواز آئے گی کہ اللہ سب سے بڑا ہے۔ اور جتنا گھستے جاؤ گے، جتنا ریسرچ کرتے جاؤ گے، جتنا میں نے تو کہا خوشی میں کہا اور جا اور جا اور جا، جتنا اندر جاتے جائے گا تو
सबको समझ में आएगा कि कोई तो है जो सबको चला रहा है। नहीं समझे? कोई तो है जो सबको चला रहा है, और जितना अंदर घुसेगा तो समझ में आएगा कि वो बावले है जो कहते हैं दुनिया ऐसी बन गई, ऐसी बन जाओगे, रिक्शा इसी की बनती, उसको बनाना होगा इतनी से 2000। अरे बोलो भाई, अरे बोलो ना यार, इतनी से 2000 को क्या करना पड़ता, बनाना पड़ता। ये माइक में मैं बोल रहा, ऐसी बन गया, बनाया किसी ने, किसी ने, अरे बोलो, बनाया। लेकिन दुनिया में कोई पागल है जो कहे फूटा कुछ तो फूटा, सब बन गया। अच्छा कोई तो पागल है कि ये भी कहते हैं कि भाई इंसान जो है, इंसान बंदर की औलाद है, तो मतलब तू बंदर, तेरा बाप बंदर, तेरा दादा बंदर, तेरा पूरा खानदान बंदर की औलाद, मैं तो आदमी की औलाद, हम किसकी औलाद है? अरे बोलो ना यार, हम किसकी औलाद है? आदम की औलाद। हमारा बाप तो इंसान था, तेरा बाप बंदर का औलाद था। ये ऐसी भी बनी। अल्लाह कहता है मैंने इस पूरे निजाम को पैदा किया, चांद को भी मैंने पैदा किया, सूरज को भी मैंने पैदा किया, और अल्लाह ये कहता है ये तो छोटे छोटे सैयारे हैं। ओ अल्लाह के बंदो, अल्लाह कहता है गौर करो, जितना गौर करोगे मेरा पावर तुम्हें समझ में आएगा, लेकिन अपने पास में गौर करने का टाइम नहीं है। इसरो के पास में है, साइंस वालों के पास में जाओ, घूमो जमीन में घूमो। मैंने कहा कि तुम बात बात बताऊं, साइंस वालों ने कह दिया कि अभी हमारी मशीन चांद पर गई, चांद के फोटो खींच खींच के यहां पर भेजेगी, लेकिन आगे साइंस का कहते हैं कि हम सूरज पर भी कदम रखेंगे, सहारा पर भी कदम रखेंगे। मैंने कहा मुबारक बात, क्या हो? हाँ, वर्षों पहले किसी ने कहा था, अल्लाह ने जमाल शायद कहा था कि ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाह होगा। जुमले को ध्यान देना, शेर क्या है, अल्लाह करे कि समझ में आ जाए, क्योंकि ओरिजिनल उर्दू में ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का अपनी अफलाक की दुनिया में सफर करना चाहता, कि हाँ बाहुले यहाँ कैसा रहना वो देख। जमीन में फसाद मत फैलाओ, उसकी जमीन है भाई, आपका घर है, आपका घर है, आपके घर में आकर 10-12 लोग घुसकर है ना शोर शराबा करने लगे, एक दूसरे पर पत्थर फेंकने लगे, कुछ भी ऐसा बावले चाले करने लगे, तो आप क्या बोलेंगे? ओए बाहर निकल, बाहर निकल के देखो जो हुआ। मैं अरे ये बोलते हैं ना स्टाइल क्या रहती। तो अल्लाह कहता जमीन किसके मेरी है, आसमान किसका है मेरा है। अल्लाह कहता पहली बार भी मैं तुझे दे रहा हूं कि जमीन में दंगे फसाद मत फैला, जुल्म मत कर, जुल्म करेगा तो फिर जमीन मेरी है ना, और मैं अति को बर्दाश्त, अरे बोलो, नहीं करता। अति करने वाले इससे पहले बड़े बड़े आए और अरे बोलो चले गए, क्यों? इस मुल्क पर अंग्रेज आए, अति किए, क्या अति किए कि जब देखा कि उलमा हमको यहाँ पर रहने नहीं दे रहे, तो अपने अब्बा को इंग्लैंड को खत लिखा कि यहाँ हमको सबसे ज्यादा टेंशन उलमा दे रहे, तो अब्बा ने उधर से भेजे जवाब में कि उलमा जा रही है फांसी में लटका दो। तो फिर इन्होंने पूछे लिखे कि समझ भी नहीं आ रहा मौलाना कौन है, डिग्री किसके पास है, समझ नहीं आ रहा, तो दिल दर से खड़ा है, समझ भी नहीं आ रहा, पहचान भी नहीं आ रहा मौलाना कौन है, दाढ़ी टोपी वाला दिखा क्या लो। फिर अति शुरू हुई, और परसों मेरे साथ में हिंदू महाराज था।
मैंने कहा तुम्हारे मुंह से अच्छा लगा ज्यादा अच्छा लगा। उन्होंने खुद कहा ओ मेरे भाइयों इस देश को बचाने के लिए 5 लाख उलमाए किराम फांसी के फंदों पर लगे। अब अकीकी तो अल्लाह ने उनको भी यहां से भगाया, गोरे अंग्रेजों ने अकीकी वो भी गए, अब काले अंग्रेजों को मैं समझा काले अंग्रेजों को मैं भाड़े फाड़े समझा रखे थे गोरे तू भी आएगा। जमीन पैरानसी को इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी चांद पर पहुंच जाना नहीं है, इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी आसमानों की सैर करना नहीं है। अरे सुनो ये देखो सुनो, चंद्रयान 3 मिशन को कितने दिन लगे मालूम? बोलो ना कितने दिन लगे? 40। अभी अपनों से भी अपनों में से भी 95% को मालूम नहीं है। अच्छी बात है ना, अपनों क्या करना पड़ा? चांद पर जाने को 40 दिन लगे और कहते हैं कि 4 लाख किलोमीटर दूर है अपनों से चांद। कितने? 4। कितने दिन लगे जाने को बोलते जाओ, मतलब कुछ बहुत बहुत बड़ी बात समझा रहा हूं। कितने दिन लगे है ना? 40 दिन लगे 4 लाख किलोमीटर जाने को। तो अल्लाह के बंदो जरा गौर करो कि रब का पावर कैसा है कि जब मेरे रब को मेरे नबी को बुलाना था तो हुक्म दे दिया, भेज दिया लेने के लिए जिब्राइल को, तो तुमको चांद पर 40 दिन में पहुंचे। मेरा नबी सातो आसमान जन्नत दोजा रब से मुलाकात सब करके आ गया और इतने कम वक्त में आ गया कि जिस पानी से वजू करके मेरे नबी गए थे अभी वो पानी बह ही रहा था। यह है मेरे रब की जोर से बोला शान। अल्लाह कहता है कि बात है वो जात मेराज का बात है जब नबी को बुलाया अल्लाह ने सातों आसमानों की सैर कराया, जन्नत और दोजख को दिखाया, सारे हालात को दिखाया, बातचीत किया, तोहफे दिया और ये सारे मामले के बारे में खुद अल्लाह कहता है 15वें पारे की पहली आयत है। अल्लाह कहता है पाक है वो जात जिसने रातों रात अपने बंदे को ले गया मस्जिद अक्सा से मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक और मस्जिद अक्सा से आसमानों तक, वो मेरा रब है। तुम अभी इतनी भी तरक्की नहीं किए कि उसके चांद तक तुम मिनटों में पहुंचो, तुम्हें चांद तक पहुंचने के लिए 40 दिन लगे। मेरा रब हुआ है कि जब अपने महबूब को बुलाया तो सेकंडों में बुला लिया, ये इस बात का सबूत है कि सारा पावर उसी के हाथ में। तो चांद पर जाना तुम्हारा कमाल नहीं, सूरज पर जाना तुम्हारा कमाल नहीं, तुम्हारा कमाल यह है कि जमीन पर अल्लाह ने तुमको पैदा किया है तो जिस जमीन पर अल्लाह ने तुमको पैदा किया वहां अच्छे से रहो, वहां खून खराबे ना करो, वहां रेलिया निकाल कर माहौल अरे बोलो खराब ना करो। जिस जमीन पर रब ने पैदा किया है उसमें दंगे फसाद मत करो, इंसानियत का मजलूमों का खून अरे बोलो मत रख बहाओ, क्योंकि अल्लाह को जुल्म किसी हाल में पसंद अरे बोलो नहीं है। अपनी ताकत का जमीन पर अगर अल्लाह कहता है जमीन पर अगर मैंने तुमको हाकिम बनाया सुल्तान बनाया बादशाह बनाया तो अल्लाह ये भी कहता है कि अगर मैंने तुम्हें बादशाह बनाया तो अपनी ताकत का अपने पावर का गलत इस्तेमाल मत करो, जमीन पर अच्छे से रहो। तो और जो अल्लाह के मानने वाले थे उन्होंने जमीन पर बादशाह करके दिखाया। एक खलीफा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, एक खलीफा वक्त नहीं है सिर्फ इशारा कर रहा हूं कि जिनको अल्लाह ने जमीन पर उस वक्त पीएम बनाया था। खलीफा मींस सादी जबान में समझ लो खलीफा यानी पीएम। तो जब हमारे उमर पीएम बने तो हमारे पीएम का हाल ये था, जो अल्लाह और नबी का मानने वाला पीएम था उसका हाल ये था कि रात में सादे कपड़ों में
भेष बदल कर अकेला तने तनहा गलियों में घूमता था पीएम, और ये देखता था कि कोई भूखा तो नहीं सो रहा है। तो अल्लाह ने अगर जमीन में पीएम बनाया, अल्लाह ने जमीन में अगर बादशाह बनाया, अल्लाह ने अगर जमीन में आम इंसान बनाया, अल्लाह ने कुछ भी बनाया, तो अल्लाह कहता है मैंने जमीन पर तुझे पैदा किया हूं, जमीन पर अच्छे से रहो। उमर पीएम ने तो घूम के देखे कोई भूखा तो नहीं सोया। उसी बीच में एक वाक्य आ गया कि उमर एक घर के करीब पहुंचे, बस सुबह सुबह होने वाली थी, तो एक घर में से अंदर से आवाज आ रही है दो औरतों की। एक औरत कह रही है अपनी बेटी को, ओ बेटी दूध में पानी मिला दे। बेटी कहती है नहीं अम्मी जान। तो माँ कहती है अरे मिला रे दूध में पानी, उमर कहाँ देख रहा है, उमर कहाँ देख रहा है, मिला रे दूध में पानी। तो बेटी कहती है अम्मी जान उमर नहीं देख रहे हैं, लेकिन आपका मेरा और उमर का रब तो देख रहा है। उमर ने अपने कानों से ये आवाज उस घर से आती भी सुने, तो दूसरे दिन अपने बेटे का रिश्ता भेज दिए कि बहू होना को ऐसे जिसको अकेले में भी अल्लाह का इकरा। अरे बोलो डर है। फिर एक उमर आए, क्या करूं बस दो मिनट में, एक उमर आए उनका नाम उमर बिन अब्दुल अजीज, वो भी पीएम बने। क्या बने? पीएम बने। उन्होंने अल्लाह की जमीन पर इतना इंसाफ को फैलाया, क्योंकि जब ऊपर वाला कोई पीएम सीएम कोई बड़ी कुर्सी पर बैठने वाला अगर इंसाफ करता है तो उसके असरात नीचे तक के आते हैं। तो वाकयात मिलते हैं कि उमर बिन अब्दुल अजीज जब पीएम बने तो इंसाफ इतना आम हो गया कि भेड़िया भेड़िया और बकरी दोनों एक ही हल पे पानी पी देते। अब बताओ भेड़िए ने बकरी को देखा तो छोड़ गया। अरे बोलो ना, अरे चीते के सामने बकरी आ गई। अरे बोलो भाई अपने सामने आ गई। तो भेड़िए के सामने बकरी आ गई तो दोनों साथ में पानी पीते थे। एक दलीलिया हुआ, सौर पे इशारा कर रहा हूं, एक दलीलिया हुआ कि जंगल में एक आदमी जो रोजाना किसान था वो सब माजरा देखता था कि बराबर वक्त पे भेड़िया भी आता बकरिया भी आती और सब मिलके मस्त पानी पीते और चले जाते। एक दिन यह हुआ कि भेड़िए ने बकरी पर हमला कर दिया, तो फौरन शेख करी चिल्लाने लगा, किसान चिल्लाने लगा उमर मर गए, उमर का इंतकाल हो गया, उमर का इंतकाल हो गया। वहां दूसरे किसानों ने पूछे तू तो गांव में गए नहीं, देखू कैसी है मालूम, कंफर्म इंतकाल हो गया। बोले क्या सबूत है, भेड़िए ने बकरी पर हमला कर दिया। इसका मतलब उमर का ऐसा इंसाफ था, ऊपर बैठने वाला अगर इंसाफ करे तो फिर जानवरों में भी आदत अच्छी हो जाती, लेकिन ऊपर बैठने वाले ही खुले वाले। इसलिए मैंने कहा कि जमीन पर आज का हमारा बयान का उर्वान यही था आखिरी जुमला कि जमीन पर रहना सीखो, जमीन पर दंगे मत करो, जमीन में फसाद मत करो, जमीन में लड़ाई झगड़े मत करो, जमीन में खून खराबा न करो। अगर ऐसे रहोगे तो यह तुम्हारी कामयाबी है। चांद पर जाकर प्लॉट लेना तुम्हारी कामयाबी? अरे बोलो नहीं है, जमीन पर रहना सीखो। चलो आओ अब आखिरी बात बोलूंगा, ये सारी चीजें हमारे कुरान में हमारे नबी ने हमारे कुरान में हमारे रब ने सब बताया, लेकिन हमारा प्रॉब्लम क्या है, ना हम खुद समझते हैं ना दूसरे हिंदू भाइयों को ये समझाते हैं। ये सारी चीजें मौजूद है किसी के पास हो या अरे बोलो ना हो, ये सारी चीजें कुरान में मौजूद है। तो आपका और मेरा काम यह है कि हम अपने हिंदू भाइयों को दावत दें, और दावत क्या उनको बताएं कि अल्लाह का पावर क्या है, अल्लाह कौन है, अल्लाह कैसा है, अल्लाह कैसा रहीम है, अल्लाह कैसा करीम है, अल्लाह कैसा अच्छाइयों को हुक्म देता है, अल्लाह कैसा बुराइयों से रोकता है, अल्लाह कौन, अल्लाह का पावर क्या, नबी कौन, नबी ने क्या दिया, हम अपने हिंदू भाइयों को बता दें। चंद्रयान 3 पर हम सब खुश है, लेकिन चांद की सारी बातें कुरान में भी तो है, बल्कि हमको तो ये कह दिया गया
कि चांद भी अल्लाह की मखलूक है, जैसे आप और मैं, सूरज भी अल्लाह की मखलूक है। इसलिए आखिरी जुमला जो मैंने आयत पढ़ा, अल्लाह क्या कहता है, ला तसजुदु लिश्शम्सि वला लिल्कमर, अल्लाह कहता है ओ मेरे बंदो न चांद को सजदा करो न सूरज को सजदा करो। दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिसका पावर देखते हैं उसको सजदा करते हैं। दुनिया में कुछ लोग ऐसे हैं जो चांद को भी सजदा करते हैं। दुनिया में कुछ लोग ऐसे हैं जो सूरज को भी सजदा करते हैं। देखे ना, करते ना। अरे कुछ लोग ऐसे भी है जो नाक को भी, और नहीं नाग भी अगर दिखा ले बाबा अच्छे से। तो इंसानों का हाल तो यह है कि जिससे नुकसान होता दिख रहा नहीं समझा, उसकी भी पूजा, और जिससे फायदा होता दिख रहा, अरे बोलो उसकी भी पूजा। और सुनो ईमान वालों, हमारा रब हमको यह कहता है कि नफा भी मेरे हाथ में, नुकसान भी मेरे हाथ में, नाक भी काट नहीं सकता जब तक कि मेरा, अरे बोलो हुक्म ना हो, ये पहाड़ भी हिल नहीं सकता जब तक कि मेरा हुक्म ना हो। तो हमारा रब क्या कहता है, न चांद को सजदा करो न सूरज को सजदा करो, ये सब तुम्हारी तरह मखलूक है, जैसे मैंने तुमको पैदा किया इनको भी पैदा किया, ये सब करब मैं हूं, तो उसको सजदा करो जो सब करब है। नहीं समझा, इन रब क्या कहता, दायरे का इधर कहा तो वाया वाया, नहीं समझा, वाया वाया रब को पूछ रहा है, किसको पूछ, ला तअबुदु, और रब के अलावा किसी की इबादत, ये परेशानी जोर से बोलना, यही पर मैं बात खत्म कर रहा हूं, ये परेशानी झुकेगी भी तो किसके सामने, जोर से बोलो अल्लाह के सामने, ये गर्दन झुकेगी भी तो किसके सामने, अल्लाह के सामने। इसलिए किसी ने कहा मर जाएंगे ईमान का सौदा न करेंगे, क्या करे, मर जाएंगे मगर ईमान का सौदा नहीं करेंगे। तो चांद पर कौन कौन प्लॉटिंग लेगा, बोलो हाथ उठाओ, है ना, पहले यहाँ प्लॉटिंग ले ले, यहाँ की जगह भर जाएंगी, फिर अपन वहां देखेंगे। और वो रब कहता है मैंने तुझे जमीन पर पैदा किया, जमीन पर रहने का अंदाज सीख ले। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ ये टूटी फूटी बातें अल्लाह ने जहन में डाल दिया, कह दिया, बोल दिया, अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक नसीब फरमाए। मैं आप तमाम से गुजारिश करूंगा एक दो मिनट के अंदर